व्हाट्सअप में मैसेज नोटिफिकेशन के साथ में आवाज़ नहीं आ रही है। दोस्तों जब भी कोई आपको व्हाट्सअप पे मैसेज करता है तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन तो शो हो रहा है जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, बट आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड जो आवाज़ आती है कि अब भाई व्हाट्सअप पे किसी का मैसेज आया, वो आवाज़ आपको सुनाई नहीं दे रही है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे? दोस्तों इसे फिक्स करने के लिए आपको दो ट्रिक लगानी होती है, ये दो जगह से ठीक होता है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा, आपको अपने यहाँ पे चेक करना है, ये जो ऑप्शंस होते हैं फ़ोन में, ये जो शॉर्टकट होती है, इनमें आपको चेक करना है अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा या डीएनडी मोड पे होगा, डू नॉट डिस्टर्ब मोड पे, तो इसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। आपको साइलेंट या डीएनडी मोड से हटाना होगा और जो है आपकी जो मैसेज नोटिफिकेशन आ रहे हैं मतलब व्हाट्सअप में, उसमें आवाज़ आ जाएगी। और अगर ये सब कुछ ठीक है, आपका फ़ोन नॉर्मल मोड पे है, जनरल मोड पे, तो उसके बाद आप इसे कैसे ठीक करेंगे? देखिए दो जगह से ठीक होगा। एक तो आपको नॉर्मल व्हाट्सअप ओपन करनी है, आपके पास चाहे कोई सी भी व्हाट्सअप हो, जीबी व्हाट्सअप, बिजनेस व्हाट्सअप या नॉर्मल वाली व्हाट्सअप, उसमें आपको टॉप राइट कॉर्नर में थ्री डॉट पे क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे अब आपको सेटिंग्स वाला ऑप्शन चूज करना होगा। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा एक नोटिफिकेशंस के नाम से ऑप्शन, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखना है, आपको मिलेगा मैसेज, ठीक है। तो मैसेज के नीचे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन टोन। अगर ये आपके पे नन हो रखा होगा तो यहाँ पे आपकी जो साउंड है वो सुनाई नहीं देगी, ओनली आपको नोटिफिकेशन शो होगा लेकिन आवाज़ नहीं आएगी नोटिफिकेशन की। तो आपको यहाँ पे सिंपली कोई भी यहाँ पे एक टोन सेलेक्ट कर लेनी है, इस तरीके से, कुछ भी नन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसे यहाँ से आप इस तरीके से ओके कर लेंगे और यहाँ पे नीचे की तरफ करेंगे तो आपको आना ग्रुप के लिए। ये तो हो गया पर्सनली अगर कोई आपको मैसेज भेजता है उसके लिए। अगर आप में जैसे ग्रुप का कोई मैसेज नहीं आ रहा है, मतलब नोटिफिकेशन के साथ में साउंड नहीं आ रही है, तो ये ग्रुप्स के लिए ठीक इसी तरीके से इस पर भी ट्रिक वर्क करेगी। नोटिफिकेशन टोन पे क्लिक करना है और ध्यान देना है कि नन पे यहाँ पे नहीं सेलेक्ट होना चाहिए, इस पर नहीं होना चाहिए। बाकी किसी पे भी आप कर सकते हैं, डिफॉल्ट वगैरह किसी पे भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये दो सेटिंग आप ओके कर देंगे और यहाँ से बिल्कुल बाहर आ जाएंगे होम पेज पे। अब आपको जहाँ पे आपकी व्हाट्सअप पड़ी हुई है होम पेज पे, उसके लोगों पे लॉन्ग प्रेस करके रखना है और अब आपको यहाँ पे ऐप इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप आ जाएंगे नोटिफिकेशंस पे, ठीक है। जैसे नोटिफिकेशंस पे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको देखना है ये सभी चीज़, यहाँ पे जो नोटिफिकेशंस हैं ये सारे के सारे यहाँ पे ऑन होने चाहिए। यहाँ पे कुछ भी ऑफ अगर आपको मिलता है, देखिए यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इनमें से अगर कोई सा भी आपको एक जो है ऑफ भी होता है तो उसे यहाँ पे आपको ऑन करना है, ठीक है। जैसे कि आप ऊपर देख सकते हैं ये है शो नोटिफिकेशंस, ग्रुप नोटिफिकेशंस, मैसेज नोटिफिकेशंस, ठीक है। इस तरीके से आप इन्हें सबको यहाँ पे ऑन कर लेंगे, ठीक है। आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आप समझ गए होंगे और यही सेटिंग बस आपको करनी है। इन्हें करते ही जो आपकी प्रॉब्लम थी वो 101% फिक्स हो जाएगी।